कलर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने अभी नहीं ऐड किया। तो अब वो भी आप ऐड कर देंगे तो और प्यारे मज़ेदार लगेंगे चावल। ये इसके अंदर मैं क्योड़ा ऐड कर रही हूँ एंड में बिल्कुल। चंद कतरे मैंने क्योड़े के डाल दिए और अब इसको मैंने दम दे दिया। A few moments later. हम वेट करेंगे। हमारे जो हैं ये चावल बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। अब हम इसको डिश आउट कर लेंगे। ये लीजिए मज़ेदार बिरयानी आपकी रेडी है। ये इसकी फाइनल लुक है। माशाल्लाह चिकन भी हमारा अच्छी तरह गल गया है, चावल भी गल चुके हैं। बहुत मज़ेदार बनी है माशाल्लाह माशाल्लाह। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये इसके साथ मैंने सैलेड रेडी कर लिया, टमाटर प्याज रेडी किए और ये हमारी बिरयानी है, मज़ेदार बिरयानी। आप लोग ज़रूर बनाइएगा और मुझे लाइक कमेंट एंड शेयर कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी।